अगले दिन पहलगाम के लिए निकलें, जो अपने खूबसूरत पहाड़ों और नदियों के लिए मशहूर है। बेताब वैली और आरू वैली, वहाँ की हरी भरी वादियाँ आपके हनीमून को और भी खास बना देंगी। लाइडर रिवर के किनारे एक रोमांटिक वॉक आपके पार्टनर के साथ बिताने के लिए परफेक्ट होगी। एडवेंचर लवर हॉर्स राइडिंग और रिवर राफ्टिंग का मजा ले सकते हैं। रात में रुकने के लिए आप ट्रिप प्लानर से खूबसूरत रिजॉर्ट और बजट होटल बुक करें, जो 2000 पर नाइट से शुरू है।